अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बैक माई चैनल जस्सू किचन। आज मैं आप लोगों से चिकन सूप की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, मेरी चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की हर नोटिफिकेशन हमेशा आपको मिलती रहे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं कि चिकन सूप कैसे हम इजी वे में अपने घर पे बना सकते हैं।